कोरोना वायरस की वजह से नौकरी खो देने वाले खबाना खेबी लिमी ने जब टिकटॉक पर वीडियो बनाना शुरू की तो उन्हें यकीन नहीं था कि वो पूरी दुनिया में मशहूर हो जाएंगे। अब टिकटॉक पर उनके 11 करोड़ से ज्यादा फैन हैं और उनकी वीडियोस 2.25 अरब मरतबा देखी गई हैं। इस तरह खबाना लिमी दूसरे मकबूल तरीन टिकटॉकर हैं जो अपने वालिदैन और बच्चों के साथ इटली के इलाके शिवाजो में रहते हैं। पहले उन्होंने मज़ाहिया वीडियोस बनाना शुरू की, उसके बाद बाकायदा सोच विचार के बाद जिंदगी के रोजमर्रा मसाइल के हल पर वीडियोस बनाई जो बहुत तेजी से मकबूल हो रही हैं। लेकिन अपनी वीडियो में वो एक लफ्ज़ भी नहीं बोलते और फिर भी अपना पैगाम पहुंचा देते हैं। खबाना का ये अंदाज पूरी दुनिया में पसंद किया गया है। लेमे के मुताबिक खामोश रहने से उनका पैगाम दुनिया भर के लोग आसानी से समझ सकते हैं, इसीलिए वो खामोश रहकर अपनी वीडियोस बनाते हैं। खबाना तवील कद के मालिक हैं और उनके भरे हुए होंठ चेहरे पर तासुरात लाने में मदद देते हैं। वो रोजमर्रा काम मुख्तलिफ लेकिन आसान अंदाज में अंजाम देते हैं जिन्हें देखकर हंसी भी आती है। यही वजह है कि उन्होंने टिकटॉक में अपना एक अलग मकाम बना लिया है। नाजरीन के मुताबिक खबाना का अंदाज आलमगीर है और हकीकत से करीब तर होने की वजह से पूरी दुनिया उन्हें समझती है। वो लोगों को यही पैगाम देते हैं कि जिंदगी को ज्यादा पेचीदा न बनाया जाए।